बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। जिसने मेरा चैनल लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, शेयर नहीं किया, वो जल्दी जल्दी जाए और मेरा चैनल लाइक करे, सब्सक्राइब करे और शेयर करे और बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो झटपट आपके पास पहुँच जाए। आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ मटन यखनी पुलाव। उम्मीद है आप सबको बहुत पसंद आएगी और बहुत आसान रेसिपी है। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा भी। यखनी पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले इसकी यखनी तैयार की जानी है। उसके लिए क्या चाहिए? मटन चाहिए है और नमक, काली मिर्च, गरम मसाला, सूखा धनिया, प्याज, लहसुन, अदरक, सब्ज़ मिर्च। सबसे पहले हमने जो है वो यखनी बनानी है। उसके लिए मैंने एक देचकी में मटन डाला, पानी डाला और उसमें सारे मसाला जार डाल के इसको पकने के लिए रख दिया। इसको मैं प्रेशर नहीं दे रही, इसको मैं ऐसे ही पकाऊंगी। 1 घंटा लगेगा यखनी तैयार करने के लिए। उसके जब तक मेरी यखनी तैयार हो रही है हम चावलों के लिए मसाला रेडी कर लेते हैं। उसके लिए क्या क्या चीज़ें चाहिए वो देखते हैं। नमक, काली मिर्च, ज़ीरा, काली मिर्च साबुत, हरी मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट, प्याज जो हमने ब्रिक ब्रिक काट लिए थे और टमाटर लिए हैं वो हमने उसके छिलके उतार लिए थे। चावल भिगो कर रखे हुए हैं। और अब हमने सबसे पहले क्या करना है, एक पतीली में ऑयल डालना है और उसमें प्याज फ्राई करने हैं। प्याज हमने गोल्डन ब्राउन करने हैं। जब हमारे प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तो इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और फिर टमाटर डाल के इसको 3-4 मिनट इसको पकाएंगे। जब ये पक जाएगा तो इसमें हमने सारे जो मसाला जात हैं वो डाल देने हैं और इसको डाल के अच्छे से पकाना है। यहाँ पे जब हमारा ये पक जाएगा वहाँ पे हमारी जो यखनी है वो तैयार हो गई है। उसमें उसको हमने उसका मटन जो है वो अलग कर लिया है, यखनी जो है वो अलग कर लिया है। अब हमने ये जो हमारा मसाला था वो रेडी हो गया है। अब इसमें हमने मटन डाल देना है और मटन डाल के इसको बहुत अच्छे से इसकी बुनाई करनी है ताकि इसमें गोश्त की स्मेल चली जाए। जब थोड़ा बुनाई हो जाएगी थोड़ी सी तो हम इसमें थोड़ा सा दही डाल देंगे और इसको अच्छे से पकाना है। जब ये हमारा पक जाएगा, गोश्त हमारा गल जाएगा, इसमें हमने यखनी डाल देनी है। हमने पहले यखनी में भी नमक डाला हुआ है तो इसलिए हमने नमक अपने टेस्ट के मुताबिक दोबारा डालना था। यहाँ पे जब हमारी यखनी है वो पक जाएगी, जितना हमने पानी डाला था वो पक जाएगा तो हमने इसमें चावल डाल देंगे। यहाँ पे हमने सारे चावल जो हैं वो डाल दिए हैं और एक दफ़ा इसको हिला दिया है। जब यहाँ पे ये पकना शुरू हो जाएंगे, जब पानी ड्राई हो जाएगा तो हम इसको एक दफ़ा इसको हिला देंगे और इसको फिर हम दम दे देंगे। जिसको हम कोई 15-20 मिनट के लिए हम इसको दम देंगे। यहाँ पे दम दिए 15-20 मिनट हो गए हैं। ये माशाल्लाह दम हमारा पूरा कंप्लीट हो गया है। अल्हम्दुलिल्लाह चावल बहुत अच्छे बने हैं, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। उम्मीद है आप सबको भी बहुत पसंद आएंगे। इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइएगा भी कैसे बने हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मुझे दुआ में याद रखें। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और बेल आइकन पे क्लिक करें। अल्लाह हाफिज़।